students, so in this series of video lectures we will study about chemical bonding and molecular structures. A number of attempts were made to explain the formation of chemical bonds in terms of electrons, but it was only in 1916 when Cossel and Lewis succeeded independently to provide a satisfactory explanation. Since the theory which they used was based upon some electronic concept, it was referred to as electronic theory of valency. But before discussing how and why do atoms combine, we must know what is a molecule. So it is a group of atoms. It is a group of atoms which may be same or different, which may be same or different, existing together, existing together as one species. As one species and have some characteristic properties. Molecule always have independent existence. Independent existence. So as told, it is a group of atoms. These atoms may be same or different. For example, we have H2 molecule, O2 molecule, N2 molecule, O3 molecule, S8, P4. So these are the molecules in which all the atoms are same. Such molecules are called homoatomic molecules. In contrast, other examples like water, CO2, N2O, HNO3, carbon monoxide, etc., are made up of different atoms and hence are called heteroatomic molecules. One more term is important term as far as molecule is concerned, and that is called atomicity. Atomicity. What is atomicity? It is defined as the number of atoms present in a molecule of a substance. How many atoms are present? For example, H2O atomicity is 3 because there are 2 hydrogen atoms, 1 oxygen atom. CO2 atomicity is 3. Carbon monoxide atomicity is 2. S8 atomicity is 8. So total 8 atoms are present. HNO3 atomicity is 1 atom of hydrogen, 1 of nitrogen, 3 of oxygen. Atomicity is 5. Okay, now the next part is, why do atoms combine? The most common question, why do atoms combine? Atoms combine क्यों करते हैं और why they form molecules? Why they form molecules? We have studied that, for example, hydrogen atom, its electronic configuration is 1s1. Okay, and if it gains one electron, it will form 1s2. Means this is a stable configuration. So it is the tendency of every atom to attain stability. 1s configuration is
unstable, whereas 1s2 configuration is stable because it is helium-like configuration, which is a novel gas. So it is more stable. Similarly, F can gain one electron to form F negative. Again, it will acquire a stable novel gas configuration. So it is the tendency of every atom to acquire novel electronic, a novel stable gas electronic configuration. Due to this tendency, atoms generally combine and they form molecules. So now, what is molecule? As I told you earlier, that is defined, it is a group of atoms, so, and that is formed by combination of atoms which may be same or different. So sabse pehle, why do atoms combine? The answer for it is this: the atoms of same or different elements combine with each other in order to complete their respective octets. Octets means 8 electrons in valence shell, or duplets means 2 electrons in valence shell. और ये कौन से एटम्स हैं? दे कैन बी हाइड्रोजन, लिथियम और बेरिलियम. सो दीज आर द एटम्स विच ट्राई टू कंप्लीट देयर ड्यूप्लेट्स एंड टू अटेन नियरेस्ट स्टेबल, नियरेस्ट नोवल गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. So it is the tendency atom ki that tries to complete its octet or duplet. That's why atoms combine. Now, what is a chemical bond? Hai kya? You must have seen, jab aap do magnets ko pass rakhte ho, unke opposite ends ko, to they attract each other. But you can't see the force of attraction. You can just feel it. You can just watch the result. You can just observe it. But आप उसको देख नहीं सकते. अगर दो same ends को आमने सामने किया जाए तो they will repel. But you will not be able to see the repulsive forces. तो यहाँ पर जो chemical bond है, that is also a type of force. और वो force क्या है? जो दो atom को hold करके रखे हुए हैं, that force is called chemical bond. The force which holds the atoms together in a molecule is called chemical bond. ये कोई रस्सी या स्टिक नहीं है जो दो एटम्स को बांध के रखती है. इट इज जस्ट अ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. नाउ नेक्स्ट पार्ट इज हाउ डू एटम्स कंबाइन. व्हाट आर दी वेरियस वेज जिनकी वजह से एटम्स कंबाइन करते हैं? हाउ डू एटम्स कंबाइन? So there are different types of chemical bonds which elaborate the nature of bonding between two atoms. So there are mainly three
mainly three types of chemical bonds are important which explain the combination of atoms to form molecules. The first category is, first type is covalent bond. Is covalent bond. To explain it in a simple way, assume a person has, there are two friends, friend 1 and 2, 1 A and B, whatever you want to say. एक फ्रेंड के पास भी 5 रुपये हैं और दूसरे फ्रेंड के पास भी 5 रुपये हैं, ठीक है. एंड दे वांट टू परचेज समथिंग विच इज ऑफ रुपीज 10. सो क्या करेंगे, वो दोनों ही 5-5 रुपये इकट्ठे करेंगे. दे विल शेयर एंड विल परचेज द थिंग और फिर वो उस चीज़ को दोनों ही यूज़ करेंगे. सो दिस इज टाइप ऑफ कोवलेंट बॉन्ड. इसमें भी क्या है, एटम, मैं एग्जांपल्स आपको यहाँ पे इलेबोरेट करूँ. पहले हाइड्रोजन, इट हैज़ ओनली वन इलेक्ट्रॉन इन इट्स वैलेंस शेल. व्हेन इट कम्स इन कॉन्टैक्ट विद अनदर हाइड्रोजन एटम, व्हाट हैपन्स, बोथ द हाइड्रोजन एटम्स शेयर इलेक्ट्रॉन्स. यू कैन सी हियर, एक इलेक्ट्रॉन एक एटम का था हाइड्रोजन का, दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे हाइड्रोजन का था, बट दे आर शेयरिंग इट. सो वन एटम इज ऑल्सो कम्प्लीटिंग इट्स ड्यूप्लेट एंड सेकेंड एटम इज ऑल्सो कम्प्लीटिंग इट्स duplet. So we can write it as simply HH. So this is the bond. This is the bond. Now how this bond is formed? This bond is formed by sharing of electrons. So covalent bond kya hai? The bond which is formed by sharing of electrons is called a covalent bond. So this is the first example. Another example you can see here. I wrote fluorine. In fluorine the valence shell electrons are 7. So I draw here 7 electrons. So this is another fluorine atom. It also has 7 valence shell electrons. So after sharing, this is the central पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जिसमें से एक इलेक्ट्रॉन एक फ्लोरीन एटम का है और दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे फ्लोरीन एटम का है. आफ्टर शेयरिंग द इलेक्ट्रॉन्स बोथ एटम्स विल कंप्लीट देयर ऑक्टेट. सी हाउ फ्लोरीन, ये जो सेंटर वाला पेयर था उसका बॉन्ड आ गया एंड दीज आर द अदर इलेक्ट्रॉन्स विच आर not participating in bond formation. Okay, इसमें भी the bond which is shared, the electrons which are shared, they are called bond pairs. And the pair of electrons which do not participate in bonding, they are called lone pairs. Okay, so third example is, अब मैं एक कॉम्बिनेशन चूज कर रहा हूँ H एंड F का. यहाँ F की जगह यू कैन ऑल्सो राइट Cl. सो वट विल हैपन, नाउ हाइड्रोजन 1 इलेक्ट्रॉन, फ्लोरीन 7 इलेक्ट्रॉन्स. सो आफ्टर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन विल एक्वायर कंप्लीट इट्स डुप्लेट वेयर एज फ्लोरीन विल कंप्लीट इट्स ऑक्टेट. सो ओवरऑल स्ट्रक्चर क्या बन जाएगा इसका, H एंड F. सो अगेन ऑन फ्लोरीन देर आर 3 लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ओके, हाइड्रोजन हैज कंप्लीटेड इट्स डुप्लेट एंड फ्लोरीन हैज कंप्लीटेड इट्स ऑक्टेट. नाउ देर आर सम स्पीशीज इन विच डबल बॉन्ड्स और ट्रिपल बॉन्ड्स आर ऑल्सो फॉर्म्ड. ओके, सो वन एग्जाम्पल इज ऑफ ऑक्सीजन. इन ऑक्सीजन देर आर 6 वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन्स. सो दीज आर 6 वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन्स. इट कैन कंबाइन विद another oxygen atom. So you can see here, now
पर एटम टू इलेक्ट्रॉन्स आर शेयर्ड, पर एटम टू इलेक्ट्रॉन्स आर शेयर्ड, यू कैन सी हियर. सो दिस ऑक्सीजन इज नाउ हैज इट्स ऑक्टेट कंप्लीट एंड ऑल्सो दिस ऑक्सीजन. और वट वी कैन राइट, ओ डबल बॉन्ड. नो देर आर टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विच आर शेयर्ड, सो वी गेट अ डबल बॉन्ड. सिमिलरली इन केस ऑफ नाइट्रोजन वी हैव फाइव वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स. सो ये पांच वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के शो कर दिए. आफ्टर कॉम्बिनेशन यू कैन सी थ्री पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर शेयर्ड बिटवीन टू नाइट्रोजन एटम्स. दैट्स वाई इन केस ऑफ नाइट्रोजन वी हैव अ ट्रिपल बॉन्ड एंड ईच नाइट्रोजन इज ऑल्सो हैविंग अ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. देयर कैन बी अ कम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट एटम्स ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन, इन केस ऑफ ऑक्सीजन वी हैव सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन. दीज आर द लुईस डॉट स्ट्रक्चर्स जो पिछले चैप्टर में स्टडी कर रखे हैं हमने. दिस इज हाइड्रोजन वन इलेक्ट्रॉन एंड आफ्टर कॉम्बिनेशन, आफ्टर कॉम्बिनेशन अगेन ऑक्सीजन विल बी एबल टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट एंड हाइड्रोजन एटम्स विल बी एबल टू कंप्लीट देयर ड्यूप्लेट. और वी कैन राइट इट एज एच ओ एच एंड ऑन ऑक्सीजन देयर आर टू लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. वन वेरी कॉमन एग्जाम्पल इज ऑफ मिथेन सी एच फोर. यू नो दैट इन कार्बन देयर आर फोर वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स. सो दीज आर द फोर वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स एंड दीज आर फोर हाइड्रोजन एटम्स. सो इन दिस केस ऑल्सो ईच हाइड्रोजन इज कंप्लीटिंग इट्स ड्यूप्लेट, वेयर एज कार्बन इज कंप्लीटिंग इट्स ऑक्टेट. और वट वी कैन राइट, मीथेन सी एच फोर. सो दिस इज द कोवलेंट बॉन्ड. सो कैसे बन रहा है द बॉन्ड विच इज फॉर्म्ड बाई शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. देर इज शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ओके द सेकेंड टाइप इज इलेक्ट्रोस्टैटिक और आयनिक बॉन्ड. इलेक्ट्रोस्टैटिक और आयनिक बॉन्ड. वट एवर द वे किस भी तरह से एटम्स कंबाइन कर सकते हैं, बट सभी में एक चीज क्लियरली होगी, एटम विल ट्राई टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट और ड्यूप्लेट. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड्स में भी कुछ ऐसा ही है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल डिस्कस एन एग्जाम्पल एंड एग्जाम्पल इज ऑफ सोडियम क्लोराइड. सो सी केयरफुली, इन केस ऑफ सोडियम वी हैव वन वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, दिस इज वन वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन. इफ सोडियम लूजेज दिस इलेक्ट्रॉन इट विल बी एन ए पॉजिटिव एंड इट्स कन्फिगरेशन विल बी 2-8. हो गया स्टेबल ये. नाउ दिस कन्फिगरेशन इज स्टेबल कन्फिगरेशन. Another case, we have chlorine atom. In case of chlorine, we have 7 valence shell electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. If this chlorine can gain one electron, it will form Cl negative ion. This is Cl negative ion. And again, its octet is completed. So this configuration is stable. और कैसे स्टेबल हुआ, बाय गेनिंग इलेक्ट्रॉन. ये भी स्टेबल है. और ये कैसे स्टेबल हुआ, सोडियम वाला केस, बाय लूजिंग इलेक्ट्रॉन. नाउ व्हाट वी गॉट एन ए पॉजिटिव जिसका कन्फिगरेशन क्या है 2-8 एंड सी एल नेगेटिव हुज कन्फिगरेशन इज 2-8-8. सो वन एटम इज पॉजिटिवली चार्ज एंड अदर स्पीशीज इज नेगेटिवली चार्ज. सो दीज विल अट्रैक्ट ईच अदर, दीज विल अट्रैक्ट each other and these forces of attraction are basically electrostatic in nature and such type of bonding is called ionic or electrostatic bond. So how an electrovalent bond is formed,
by complete transfer, you can see here the electron which was of sodium is completely transferred to Cl, is completely transferred to Cl. So Na is converted into Na positive and Cl is converted into Cl negative. So there is a complete transfer of electron. So what is the statement of this electrovalent or electrostatic or electrovalent or ionic bond? When a bond is formed by complete transfer of electrons from one atom, और ये one atom generally क्या हो जो electron lose कर सकता है, such atoms are called electropositive, to another atom. जो gain करेगा वो क्या होगा, that will be electro negative. So as to attain stable, so first of all let me drag these. Stable noble gas electronic configuration. So you can see here, यहाँ पे sodium और chloride दोनों ने ही अपना noble stable electron noble gas electronic configuration attain कर लिया. So ये तो एक common example थी. अब इकट्ठे ही show करूँगा मैं कुछ और examples आपको. You have Mg magnesium. How many electrons it have? It has two electrons in its valence shell. So I wrote two electrons here and it can combine with oxygen. Valence shell configuration of oxygen is 2-6. 2-6 means oxygen has 6 electrons in its valence shell. So oxygen need 2 electrons and magnesium can lose 2 electrons. ठीक है? So valence shell के 6 electrons ना दिए. So magnesium can transfer these electrons to oxygen. What we will get? Mg 2 positive and oxygen, because now it is gaining 2 electrons from magnesium, it will acquire 2 negative charge. और ये भी 2-8 हो गया, ये भी 2-8 हो गया. और this is basically MgO, जिसमें magnesium क्या है 2 positive और oxygen क्या है 2 negative है, magnesium oxide बन गया है. So there is a transfer of 2 electrons from this part to this part. ठीक है. One more example we can write. We have calcium. In case of calcium, atomic number is 20, 2, 8, 8, 2. So again there are 2 valence shell electrons and it is combining with F fluorine, which has 7 electrons in its valence shell. But it needs only, jo fluorine hai, it needs only 1 electron. But calcium has the tendency to lose 2 electrons. So calcium can lose another electron, second electron to another fluorine. ठीक है. So overall one electron is given to one fluorine and another electron is given to second fluorine to convert them into fluoride. And what we got now? Ca2 positive, because it is losing 2 electrons, these 2 electrons are lost. And what we will get? F. Earlier it was having 7 electrons in valence shell, now it is having 8 electrons in its valence shell and it is second one. So a calcium Ca2 positive ion can combine with 2 fluoride ions, or this is the formula of calcium fluoride, CaF2. So there are many examples to elaborate the nature of ionic bond. So electrostatic bond hai ye, when a bond is formed by complete transfer of electron from one atom, जो ट्रांसफर करेगा वो इलेक्ट्रो पॉजिटिव है, टू अनदर एटम जो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा वो इलेक्ट्रो नेगेटिव है, और दोनों ही एटम्स का कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल हो जाएगा. सो आई हैव गिवन 3 एग्जांपल्स, यू कैन राइट मोर. जो थर्ड टाइप का जो बॉन्ड आता है दैट इज कॉल्ड कोऑर्डिनेट और डेटिव बॉन्ड. कोऑर्डिनेट और डेटिव बॉन्ड. Now how this coordinate or additive bond is formed?
एक एग्जांपल मैंने आपको पहले डिस्कस की थी कि देयर आर टू फ्रेंड्स, एक के पास 5 रुपये हैं, दूसरे के पास भी 5 रुपये हैं, एंड दे वांट टू परचेज अ थिंग ऑफ ₹10, तो दोनों क्या करेंगे, शेयर कर लेंगे. ओके तो वो था कोवलेंट बॉन्ड, शेयरिंग से जहाँ भी बना. बट यहाँ पे क्या है, अगेन देयर आर टू फ्रेंड्स, एक के पास 10 रुपये हैं, एक के पास कुछ भी नहीं है. तो जिसके पास 10 रुपये हैं, ही कैन परचेज द थिंग, वो 10 रुपये की चीज़ परचेज कर सकता है और दोनों ही शेयर कर लेंगे. बट इसमें एक जो है वो सिर्फ क्या कर रहा है, वो सिर्फ पार्टिसिपेट कर रहा है शेयरिंग में, बट एक्चुअली उसने अपनी शेयरिंग नहीं दी है, उसका अपना कंट्रीब्यूशन नहीं है. मीन्स डोनर एटम इज ओनली वन, बट यूज करने वाले दो हैं. सो दिस इज बेसिकली कोऑर्डिनेशन, हम कहते हैं वही कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए, तो वही है ये कोऑर्डिनेशन. तो इसमें क्या है, बोथ द इलेक्ट्रॉन्स आर ऑफ सेम एटम एंड अदर एटम जस्ट पार्टिसिपेट इन बॉन्डिंग. मैं आपको कुछ एग्जांपल्स बताता हूँ, आपने पढ़ी होंगी पहले भी, बट यू डोंट बॉदर अबाउट. दिस इज वाटर मॉलिक्यूल. थोड़ी देर पहले मैंने वाटर मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर ड्रॉ किया था. सो दिस इज वाटर मॉलिक्यूल एंड ऑक्सीजन हैज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड दिस इज हाइड्रोजन. हाइड्रोजन का आपको अच्छी तरह से पता है 1s1 कन्फिग्रेशन है, बट अगर मैं एच पॉजिटिव कर दूँ तो इसका 1s ऑर्बिटल जो है वो क्या हो जाएगा, एम्प्टी हो जाएगा, खाली हो जाएगा. नाउ हाइड्रोजन हैज नो इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन हैज नो इलेक्ट्रॉन एंड ऑक्सीजन हैज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन वाटर. ऑक्सीजन हैज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन वाटर. सो ऑक्सीजन कैन शेयर इट्स लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विद वेकेंट ऑर्बिटल ऑफ 1s ऑफ हाइड्रोजन. ठीक है, सो इन दिस वे वट वी विल गेट एच ओ एच. एक पेयर तो ये रहा, दूसरा पेयर ये रहा, और ये दूसरा पेयर है ये किसके साथ बॉन्ड बना लेगा, एच पॉजिटिव के साथ, एच पॉजिटिव के साथ. बट ये दोनों ही इलेक्ट्रॉन किसके हैं, दीज इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सक्लूसिवली ऑफ ऑक्सीजन. ठीक है, सो और कैसे लिख सकते हैं इसको, एच ओ एच एंड दिस पेयर ऑफ ऑक्सीजन इज शेयर्ड विद एच पॉजिटिव, शेयर्ड विद एच पॉजिटिव. एंड यू मस्ट नो, आप ये चीज़ स्टडी करते रहे हो, H3O पॉजिटिव विच इज़ कॉल्ड हाइड्रोनियम आयन. क्या नाम है इसका, हाइड्रोनियम आयन. ये था वाटर मॉलिक्यूल. एक और एग्जांपल लिख सकते हैं, सी हियर वी हैव अमोनिया. इन केस ऑफ अमोनिया देर इज अ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, अगेन H पॉजिटिव. ठीक है, और नाइट्रोजन ऑफ अमोनिया कैन ट्रांसफर इट्स इलेक्ट्रॉन टू वेकेंट ऑर्बिटल ऑफ एच पॉजिटिव टू फॉर्म स्ट्रक्चर लाइक दिस. सो यू कैन सी हियर, सो ये है, एच को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर दिया. और इसको लिखने के और भी तरीके हैं, हम इसको ऐसे भी मेंशन कर सकते हैं, जो पॉजिटिव चार्ज है, नेट पॉजिटिव चार्ज, वो हम बाहर यहाँ पे शो कर देंगे. ये कर दिया, और ये भी आपने पढ़ा हुआ है, दिस इज अमोनियम आयन, दिस इज अमोनियम आयन. सो वन इम्पॉर्टेंट थिंग, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कौन डोनेट कर रहा है, फर्स्ट केस में वाटर, तो दिस इज इलेक्ट्रॉन डोनर. जो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है वो है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर. सेम यहाँ पे भी जो हाइड्रोजन है इट इज इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, एंड अमोनियम है जो नाइट्रोजन है वो है इलेक्ट्रॉन डोनर एटम, एंड होल दिस मॉलिक्यूल इज इलेक्ट्रॉन डोनर. इनके लिए हम बाद में एक रेफरेंस में वर्ड यूज़ करेंगे. जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं दे आर कॉल्ड लुइस बेसिस, और जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं दे आर कॉल्ड लुइस एसिड्स, इलेक्ट्रॉन पेयर बेटर है, इलेक्ट्रॉन पेयर. तो यहाँ पे वाटर क्या है, वाटर इज लुइस बेस बिकॉज इट इज डोनेटिंग इलेक्ट्रॉन, एंड हाइड्रोजन इज लुइस एसिड बिकॉज इट इज एक्सेप्टिंग अ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. सो हाउ अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज फॉर्म्ड, इट इज़ फॉर्म्ड बाई शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, अगेन शेयरिंग ही है, बट बोथ द इलेक्ट्रॉन्स आर डोनेटेड बाई वन एटम ओनली. सो कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ कोवलेंट बॉन्ड एंड इज फॉर्म्ड by sharing of electrons, but the shared pair of electron
शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बिलोंग्स टू ओनली वन एटम एंड अदर एटम जस्ट पार्टिसिपेट इन बॉन्ड फॉर्मेशन. सो दीज आर द थ्री बेसिक वेज थ्रू विच एन एटम थ्रू विच द एटम्स कंबाइन. फर्स्ट वॉज कोवलेंट बॉन्ड, सेकेंड वॉज इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड एंड थर्ड वॉज कोऑर्डिनेट बॉन्ड. सो अ क्विक रिविजन, मॉलिक्यूल क्या है? इट्स अ ग्रुप ऑफ एटम्स. इफ़ द मॉलिक्यूल इज ऑफ सेम एटम्स इट इज़ होमोटॉमिक एंड इफ एटम्स आर ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स देन इट इज हेट्रोटॉमिक मॉलिक्यूल. एटॉमिसिटी नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट. वाई डू एटम्स कंबाइन? सो एज टू कंप्लीट देयर ऑक्टेट और डुप्लेट. एंड वट इज़ अ केमिकल बॉन्ड? इट इज़ द फोर्स विच होल्ड्स द एटम्स टुगेदर, जो होल्ड करके रखती है. नाउ वट आर दीज फोर्सेज? तो ये जितने भी हमने केमिकल बॉन्ड पढ़े हैं आगे, कोवलेंट बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड, दे आर केमिकल बॉन्ड्स, मीन्स दीज आर दी फोर्सेज. सो हाउ डू एटम कंबाइन? देर आर थ्री मेन कैटेगरीज ऑफ बॉन्ड्स. फर्स्ट इज कोवलेंट, फॉर्म्ड बाई शेयरिंग. सेकेंड इज इलेक्ट्रोस्टैटिक, फॉर्म्ड वेन इलेक्ट्रॉन्स आर कंप्लीटली ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन एटम टू अनदर. एंड थर्ड इज कोऑर्डिनेट बॉन्ड और डिटी बॉन्ड, विच इज फॉर्म्ड बाई शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, बट द शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बिलोंग्स टू ओनली वन एटम, वेयर एज द अदर एटम जस्ट पार्टिसिपेट इन बॉन्ड फॉर्मेशन. ही हैज नथिंग टू डू विद द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ओके, सो दिस इज द बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ द केमिकल बॉन्ड्स. ओके, थैंक यू.